दोस्तों आपने पेड़ तो बहुत देखे होंगे। हमारे चारों ओर पेड़ ही पेड़ है। तो क्या आपने कभी ऐसा भी पेड़ देखा है जिसे काटने पर बच्चे के रोने की आवाज़ आए? हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अमेरिका के जंगलों में मेट्रिक या मेड्रिक नाम के पेड़ की, जिसे काटने पर बिल्कुल बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। तो दोस्तों यह पेड़ अमेरिका में पाया जाता है, जिसे काटने पर बिल्कुल बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। हूबहू बच्चे के रोने की आवाज़ लगती है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब